আমি পুনৰবাৰ সেইখিনি ভিজুৱেলছ দেখুৱাবলৈ চেষ্টা কৰিছো, পুনৰ কৈছো, ৰেড হোল মাইনিং। আৰু ৰেড হোল মাইনিং এক অবৈধ প্ৰক্ৰিয়া বুলি ইতিমধ্যে কোৱা হৈছিল, কিন্তু সেই ৰেড হোল মাইনিঙে এতিয়া বৰদান হৈ পৰিছে এইসকল 41 গৰাকী শ্ৰমিকৰ বাবে যাৰ ফলত তেওঁলোকক উদ্ধাৰ কৰিবলৈ সক্ষম হ'ল। ৰেড হোল মাইনিঙক এনেধৰণে এটা পদ্ধতি যাক ইতিমধ্যে অবৈধ এইবাবে কোৱা হৈছে কয়লা খননত ব্যৱহাৰ কৰা হয়। কিন্তু ৰকেট বসুমতাৰী সঞ্জয় বসুমতাৰী ভাতৃ যি সঞ্জয় বসুমতাৰী তাত আবদ্ধ হৈ আছে। ৰকেট বসুমতাৰী প্ৰথমতে শুভেচ্ছা, এটা ভাল খবৰ আহিছে আপোনালোকৰ বাবে, ইতিমধ্যে উদ্ধাৰ কাৰ্য সন্দৰ্ভত অলপ আপুনি কৈ দিব নেকি আমাক? কৈ দিব পাৰিম কওক। মানে এতিয়া মানে 3 মিটাৰে আছে এইটো ওলাব আর কি, এম্বুলেন্স এম্বুলেন্স সব আহিছে, কমসে কম 40টামান এম্বুলেন্স আহিছে, টেনেলর ওসরোড আছে, বাকি কিটা 3-4টা টেনেলর ভিতর সোমাইছে। তারপর মতক যেটু ব্যক্তি সঞ্জয় বসুমতারী ব্যক্তি দাদা বা যেনবা ঘর মানু এইটু এজন যাব, আর যেটু পেশেন্ট এইটু এজন যাব, যে কোনো জায়গার এজন এজনকে যাব পারিব আর কি এম্বুলেন্স। তারপর তিনালি তিনালি বলে কইছে উত্তরাখণ্ড, তাক হসপিটাল বলে বানাইছে স্পেশাল, তাক লই যাব, তার মানে মেডিকেল করিব, মেডিকেল করার পিছত মানে যেটু ইমান হওয়া নাই আর কি, ইমান বিমারি হওয়া নাই, এইটু সোনকালে এড়ি দিব। তারপর যেটু বেশি হব এইটু মানে ভালকি রাখি দিব আর অল্প অল্প ভাল ভাল তাতে সাবো। আর আর একটা কথা কব রকেট বসুমতে, আর একটা কথা কব আমাক যে ভিতরত এতিয়া তাত কেইখন এম্বুলেন্স ভরুয়া হয়েছে ফুরঙ্গর ভিতরত, আর ইতিমধ্যে আর যেহেতু আমি এটা কথা এটা খবর পাইছো রকেট আপনি বেশি ভালকৈ জানিব যে তাত আপনার যিখিনি সতীর্থ আছে শ্রমিক আছে যিখিনি সোমাই আছে 41 জন মানুষ, যেটু পাইপ লাগে সেটু সোমাই গেছে, এতিয়া খালি এম্বুলেন্স ভিতরত আছে, কেটা এম্বুলেন্স ভিতরত আছে? এম্বুলেন্স তো মই ইমান দেখা নাই, মানে লাইট জ্বলি আছে, মানে ইয়ার লোকে আইছে যেতিয়া 4-5টা আছে বোধ হয় আইডি আর কি, 4-5টা আছে বোধ হয়, আমি রুমত পড়া চাই আছে। আপনাদের তারপর দেখি আছে আর পরিয়ালের লোক এজন এজন যাব দিছে ন, পরিয়ালের লোক এজন এজন সোমাব দিছে? সোমাব দিয়া নাই, মানে এম্বুলেন্সের লগত মানে যেটু অফিসার লোক এনডিআরএফ আর্মি এসডিআরএফ তারপর আইটিবিপি পুলিশ মোটর তাতে আছে, এনডিআরএফ ও ভিতরে সোমাইছে, ইয়া মানে 3 মিটার আছে বলে কইছিলে, ইয়া সাকসেসফুল হল না নহলে এটা তো মই ভিতর সোমাব না পালে, মই মোর ডিউটি তো আছে রাতি রাতির মই কাম করি আইছে কমসে কম 4 মিটার মান সোমাইছিলে আর কি, যেটু রোড আসি আসলে না সেরিয়া এইটু কাটি কাটি ওলাই আসলে মাটি ওলাই আসলে পুলির লগত এই পাইপের লগত পুলির লগত টানি টানি আমি সেটাই ওলাইছে মাটি ওলাই ওলাই কিনে যিমান গ্যাপ হয়েছে ইমান মেশিনের লগত ঠিলি আসলে কমসে কম 300 মান একবার ঠেলোয়াতে 300 মান হয়েছে আর কি। আচ্ছা রকেট, আমি আরো কথা পাতিম, আমি অকমান দৃশ্য আমার হাতত আহিছে, এয়া জেনারেল ভি কে সিং তাত উপস্থিত হয়েছে বিদেশমন্ত্রীগী, আর মুখত হাঁহি বিড়িছে, আসলে এটা ইমান সফল অভিযান, গতি প্রত্যেকে এটা আশা করেছিল, কালির দিনটো দেখবলে পাওয়া গেছিল যে আনকি পূজা অর্চনালেকে হয়েছিল, গতি বিদেশ রাজ্যমন্ত্রী আমি দেখাই গেছো, এয়া তাত কিছু পোনপটীয়া সম্প্রচার আমি দেখাইছো তাত কোন কোন উপস্থিত হয়েছে, কিছু সময় পূর্বে আমি কইছো মুখ্যমন্ত্রীগী এটা টুইট করেছে, আর তারপরে তেও সম্পূর্ণখানি নিরীক্ষণত আছে, আনকি প্রধানমন্ত্রীগীও কালির দিন আজিও আমার হাতে অহা খবর অনুসারে কৈছিল যে প্রার্থনা জানাইছো যাতে সেই 41 গৰাকী শ্রমিক ওলাই আহিব পারে সুকলমে খুব সোনকালে, এনেকা ধরনের কিছু ভাষ্য আছে। আর তারপরে এই মুহূর্তে ভি কে সিংক আমি দেখাইছো, এয়াতে তাত গোটেখিনি আসলে নিরীক্ষণ করে আছে কত কি কেনে ধরনের কিছু কিছু ভাষ্য আহিছে আগবাই লোক ও সব তো ভি জব ডাক্তার খানা সে নিকলেগা তো ভি হোগা কুছ। আজ বাত হুই উনসে আপকি? আজ নাই হুই। কব হুই থি আখরি বাত?
काल परसों हो रहा है बस। काल परसों क्या कुछ बताया उन्होंने, कैसे हैं वो, कैसी तबीयत है वो? तो अभी तो बता रहा है कि ठीक है, लेकिन हम लोग को तो दिखाई नहीं दे रहा है ना, ठीक है कि बुरा है क्या पता। अच्छा ये बताइए कि अब स्वागत की क्या कुछ तैयारी है, क्योंकि दिवाली वाले दिन से वो अंदर हैं और उसके बाद छठ भी आप लोगों के यहाँ उससे मनाई। घर जाने के बाद होगा ना स्वागत, घर जाने के बाद त्योहार सारे मनाए जाएंगे, मनाए जाएंगे। तो अच्छा उनकी तबीयत के बारे में जब वो बताते थे तो परिवार से आप लोग किस तरह संपर्क में थे? वो परिवार कहीं ना कहीं उनको तकलीफ होती होगी, डर का माहौल होता होगा? वो तो होता ही है, यहाँ रह के भी हो रहा है, गांव में घर में रह के भी हो रहा है। या जी हकल तेलुकर परियाल तेलुकर भाइसो हां जी, आज तो खुशी है, तो निकलने के बाद तो फिर और खुशी होगा। कभी उम्मीद आपने हारा था कि नहीं निकल पाएंगे, ये उम्मीद हरदम कायम था कि वो निकलेंगे? हां जी। कपड़े वगैरह आपने पैक कर लिए? जी पैक कर लिए। तो अब आप लोग साथ लेके जाओगे अस्पताल तक? हां अस्पताल तक, फिर अस्पताल से घर साथ में जाएंगे। हंसने का मन कर रहा है, खुशी है। दीपक कुमार। अच्छा ये बताइए बाहर आने वाले हैं कुछ देर में, कैसा लग रहा है और किस तरह से स्वागत करेंगे? अच्छा लग रहा है, निकल जाने के बाद तो अच्छे से स्वागत करेंगे उनको। कहाँ के रहने वाले हैं? हम लोग बिहार के रहने वाले हैं। बिहार के रहने वाले हैं। तो अब जाने की क्या कुछ तैयारी है, कैसे जाएंगे? वो तो आगे का प्रोसेस देखा जाएगा, पहले निकल जाए, उसके बाद डॉक्टर का जो ट्रीटमेंट है वो होने के बाद ही पता चलेगा ना फिर आगे का क्या प्रोसेस है डॉक्टर के ट्रीटमेंट के बाद। जी जी जी। तो अच्छा आपकी आखिरी बार उनसे कब बातचीत हुई तो, और उन्होंने क्या बताया, कैसी तबीयत है? कल परसों बात हुई थी। हाँ। वो ठीक है, अंदर किसी तरह का कोई परेशानी नहीं था, बातचीत हुई थी, तबीयत वो सब ठीक था वो लोग। आपने उनको बताया कि बस आखिरी छोर पे पाइप? हाँ, बताया था कि बस लास्ट पहुंचने वाले हैं, थोड़ा और इंतजार करो। बोला ठीक है कोई नहीं, हम लोग धैर्य बनाए हुए हैं, आप लोग भी सही से रहिए, बस यही बातचीत हुई थी लास्ट। आप एम्बुलेंस में बैठ के हाँ जीतर सहित कथा पातील लोक कैसे जो एक ना आम भर घर सजि लैसो गति आम सुस्थ अवस्था आसो विजुअल स्पून पटिया सम्प्रचार आगे मुहूर्त जनप्रतिनिधि उपस्थित हो और लगते आम ये उल्लेख करूँ जी समूह एजेंसिये इतना काम कर तार भर आज एन एच आई डी सी एल लाइफलाइन एफोर्ट्स एन एच आई डी सी एले काम कर जीखिनि हराइजेंटल बोरिंग काम आज सिया एन एस आई डी सी एले कर समांतरल भावे कौन कौन एजेंसी आज पुनपटिया सम्प्रचार इस वक्त सिल्कियारा टनल के गेट पे मुख्यमंत्री पहुंच चुके हैं और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी जो छठी या सातवीं बार यहां पर टनल पर पहुंचे हैं और ये देखिए अब यहां से अंदर मुख्यमंत्री जाते हुए यानी अब ये रेस्क्यू ऑपरेशन अपने आखिरी वक्त पर पहुंच चुका है। ये पूरा काफिला यहां पर मुख्यमंत्री का पहुंचा हुआ, डीएम उत्तरकाशी, तमाम बड़े अधिकारी, सेक्रेटरी जिनको यहां पर जिम्मेदारी सौंपी गई है, सभी अंदर जाते हुए और मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी पहुंच चुके हैं इस ऑपरेशन साइट पर। जब यह ऑपरेशन अपने अंतिम चरण में है, अंतिम क्षण में है, किसी भी वक्त वो खबर आएगी और जो हम लगातार न्यूज 18 कह रहा था कि मुख्यमंत्री खुद उस वक्त यहां मौजूद रहेंगे जब ये 41 मजदूर टनल के अंदर से बाहर निकलेंगे। तो यहां पहुंचे सीएम पुष्कर सिंह धामी छठी या सातवीं बार, इस बीच में उन्होंने लगातार कोशिशें की, सरकार के ऊपर एक बड़ा दबाव इस बात को लेकर था कि ऑपरेशन पूरी तरीके से सफल हो, इस ऑपरेशन में किसी तरह की रुकावट ना आए, कोई दिक्कत ना आए, हैदराबाद हो, इंदौर हो, मद्रास हो, दूसरे और जगह हो, जहां जहां से हो सकता है वहां से यहां मशीन मंगवाई गई, एक्सपर्ट्स की राय ली गई, ऑस्ट्रिया, दूसरे जो यूरोपियन देश हैं, जहां जहां टनल का काम होता है उन सभी, नॉर्वे, उन सभी देशों से यहां जानकारी ली गई कि क्या कुछ इस टनल के ऑपरेशन के लिए हो सकता है, क्या यहां बेहतर हो सकता है। और अब ये फाइनल मूव 12 तारीख की सुबह 5:30 बजे के बाद और आज मंगलवार का दिन 28 तारीख दोपहर के 3 बजने वाले हैं, तो 3 बजे से लेकर और 5 बजे के बीच जब 24 घंटे 5 बजे पूरे होंगे तो उस कब वो मूवमेंट आएगा। और अब ये मुख्यमंत्री अंदर को बढ़ते हुए पूरी टीम के साथ, उनके साथ जो मीडिया टीम वहां पर मौजूद,
और कुछ ही देर में ये तस्वीरें भी सामने आएंगी कि मुख्यमंत्री ने अंदर क्या कुछ और निर्देश दिए हैं, और क्योंकि ये पूरा ऑपरेशन एक प्लान्ड ऑपरेशन है, क्या सब कुछ यहाँ एक प्लान मूवमेंट के साथ होगा, पहला कदम क्या होगा, दूसरा कदम क्या होगा, और ये जो आखिरी कदम अब इस सफलता की तरफ है, उन 41 मजदूरों को बाहर निकालने की तरफ है, वो उस कदम के लिए खुद मुख्यमंत्री की मौजूदगी दर्शाती है कि राज्य सरकार, केंद्र सरकार, पीएमओ, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, तमाम एजेंसी टीमर सजर दलर सौ सुरंगर भर प्रवेश कर इतिम्य क्या जीतु गोटेखी परिकल्पना अनुजाई थका गति के भर पुष्कर सिंह धामी मुख्यमंत्री किसुम पूर्वे पोस्ट कर पोस्ट उल्लेख कर मुहूर्त पीछते उद्धार इन्स्टल जीतु पाइप इन्स्टल कर जी पाइपेरे सक श्रमिकक उलियना हम सभी खबर दी गति के आनुष्ठानिक खबर यह मुहूर्त मुख्यमंत्री प्रवेश कर सुरंगर ठीक आशे पाशे प्रवेश कर ला ला भर भाग निजर दल निजर टीम गई और तारोपरी उल्लेख पारि ष्ठ सप्तम बारे उपस्थित सुरंग प्राय प्रति मुहूर्त पोस्ट कर देखने पा गई और सत बार तक उपस्थित हो भाष्य दी निराश नहबले उल्लेख कर सकोधरण व्यवस्था तक कथा उल्लेख कर प्रत्येक एजेंसिये निजर काम करल्लेख कर और आज सिया सफलपूर्वक एक अभियान अंत पड़े यह मुहूर्त पुनरेबारकाम मुहूर्त और कईटाम मुहूर्त पीछे सुरंगटर भर प्रसेस चलते केनेकना हम सुरंगर भर इतिम्य अक्सिजेन सिलिंडार दिया एन डी आर एफर लोक आज किसुदे शेहतिया शेष बारे अगर मेसिन बेहद हर पूर्वे विकल हर एदिन पूर्वे एन डी आर एफे एक्ट डेमस्ट्रेशन भिडिओ केनेक श्रमिकक बाहर उलियना हम गति के ठीक तैने डेमस्ट्रेशन अनुजाई एन डी आर एफ तक प्रवेश कर एन डी आर एफे तरण उलिया आनब तारोपरी इतना मुख्यमंत्री तर भर प्रवेश कर किसु मुहूर्त पीछे 41 श्रमिक बाहर उलियना हम।